तो दोस्तों आपके साथ भी ऐसा होता है कि ईयरबड नहीं चलता है, सिर्फ एक ईयरबड में आवाज़ आती है। तो बिना वक्त बर्बाद किए इसको हम शुरू करते हैं वीडियो को। हमको ये एक और चीज़ बता दूं मैं, ये सिर्फ रेडमी के फ़ोन में काम करता है। तो इसके लिए आपको कुछ नहीं करना है, हम स्टार्ट करते हैं वीडियो। सबसे पहले हमको आ जाना है मोबाइल सेटिंग्स पे क्लिक करेंगे जब हम, तो थोड़ा नीचे स्क्रॉल करेंगे। स्क्रॉल करने के बाद हमको दिखेगा यहाँ पर एडिशनल सेटिंग। तो एडिशनल सेटिंग्स में क्लिक करेंगे। जब एडिशनल सेटिंग्स में क्लिक करेंगे तो उसके बाद हमारे पास एक ऑप्शन आता है यहाँ पर एक्सेसिबिलिटी, तो इस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद हमारे पास यहाँ पर तीसरे नंबर का ऑप्शन ऊपर देखेंगे, जब आप 4 लिखे हुए हैं, इसमें से हमको तीसरे नंबर वाले पे क्लिक करना है, हियरिंग वाले ऑप्शन पे। तो जब हमने हियरिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक किया तो ये मेरा तो अभी बीच में है, पर आपको बता दूं, अगर हम इसको लेफ़्ट करते हैं तो हमारे सिर्फ लेफ़्ट ईयरबड में आवाज़ आएगी, और इसको हम राइट करते हैं तो हमारे राइट ईयरबड में आवाज़ आएगी। तो हमको क्या करना है कि हमको इसको मतलब दोनों ईयरबड चलें, उसके लिए हमको बीच में करना है। तो मैंने ये कर दिया है, और इसी के साथ तो मैंने ये कर दिया। आपको भी यही सेटिंग्स करनी है। इसके बाद आपका ईयरबड दोनों चलने लगेंगे। और कोई दिक्कत हो तो कमेंट करें, शेयर करें वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा। थैंक यू।